हेलो कुकीज़। तो आज हम जा रहे थे मजनू का टीला और हम गए थे गैंगनाम तारा हाउस के फर्स्ट फ्लोर पे जो कि लोकेटेड है। यहाँ आने के लिए मैं काफ़ी एक्साइटेड थी और बस यहाँ पे हम पहुँच गए और बैठ गए। यहाँ का एम्बियंस वगैरह काफ़ी कॉजी था। बस हम मेन्यूज़ को सर्च करने लगे। जिस भी हम वेज मेन्यू पे भी पॉइंट कर रहे थे उसमें भी एग निकल रहा था, तो हमें एज अ वेजिटेरियन काफ़ी डिफ़िकल्टी हो रही थी, बट स्टिल हमने 2-4 चीज़ें ढूंढ निकाली, जिसमें से फर्स्ट था ये किम्बप जो कि यहाँ का काफ़ी ज़्यादा यमी हो रहा था। फिर हमने ये मील ऑर्डर की थी जिसमें था ये जापचाय नूडल्स और तुबुकी। जापचाय नूडल्स मैंने फर्स्ट टाइम ट्राई किए थे और ये काफ़ी यम्मी थे। यहाँ की तुबुकी भी काफ़ी ज़्यादा टेस्टी हो रही थी। और फिर हमने ट्राई किया था इनका सुपर राइस, और सुपर राइस से हम क्या ही एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो एज अ सुपर राइस ये अच्छे थे। लास्ट में खाया था मैंने ये डिम सिम। दैट्स इट फॉर द डे। कमेंट ऑन योर फेवरेट कोरियन फूड। बाय बाय।